السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد نور الأنوار وسر الأسرار وسيد الأبرار. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد قد ذاقت ليلة قدره يا رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللہ تعالیٰ کا بے انتہا فضل ہے کہ اس نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر میں پیدا فرمایا اور پیدا ہونے کا فخر عنایت فرمایا. الحمدللہ یہ فخر رش کے انبیاء نکلا، مزید کرم ہو کہ قرآن جیسی نعمت سے وابستہ فرمایا، اولیاء اللہ کے دامن سے وابستہ فرمایا اور تجدید ایمان کے لیے ہمیں یہاں جمع فرمایا. انشاءاللہ ہم آج اللہ تعالیٰ کی مدد سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت کے فیضان سے، اولیاء اللہ کی ولایت کے فیضان سے حدیث جبرائیل سمجھنے کی کوشش کریں گے کہ دین کیا ہے. انشاءاللہ پچھلے لیکچر میں ہم نے سمجھنے کی کوشش کی تھی کہ دین کیا ہے، دین کے معنی کیا ہے، اصل میں دین کیا ہے. دین کے لفظی معنی ہیں جزا اور سزا کے، اور اصل میں دین ہے منشا ہے، مرضیات الہیہ، قانون الہی. آج انشاءاللہ ہم حدیث جبرائیل سے سمجھنے کی کوشش کریں گے کہ دین کیا ہے. حدیث جبرائیل کو احادیث میں وہی مقام حاصل ہے جو سورہ فاتحہ کو قرآن میں حاصل ہے. حدیث جبرائیل کو ام السنہ کہا جاتا ہے، یعنی تمام احادیث کی جڑ، تمام احادیث کی. اور سورہ فاتحہ کو ام القرآن یا ام الکتاب کہا جاتا ہے، کہ تمام صورتوں کی، تمام قرآن کی ماں یا جڑ. یہ حدیث جبرائیل کو ام السنہ کیوں کہا جاتا ہے، اہمیت اتنی زیادہ کیوں ہے تمام احادیث میں؟ کیونکہ اللہ تعالیٰ نے اس حدیث میں تمام دین کو سمیٹ کر تمام دین کا خلاصہ پیش کر دیا. اور یہ حدیث نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی دنیا سے ظاہری طور پر پردہ فرمانے سے چند روز قبل، چند ماہ قبل یہ حدیث کا واقعہ پیش آیا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پردہ فرمانے سے چند ماہ قبل اللہ تعالیٰ نے دو واقعات رکھے. ایک تو حجۃ الوداع کا واقعہ، جس میں اللہ تعالیٰ نے سورہ مائدہ کی وہ آیت نازل فرمائی کہ الیوم اکملت لکم دینکم و اتممت علیکم نعمتی و رضیت لکم الاسلام، کہ آج ہم نے آپ کا دین آپ کے لیے مکمل کر دیا اور اپنی تمام نعمتیں، ہماری تمام نعمتیں اپنی تمام کر دی. تو اللہ تعالیٰ نے یہاں پر بھی ایک اشارہ فرما دیا. صحابہ کرام کو تبھی پتہ چل گیا تھا کہ اب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو واپس جانے کا وقت ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو جس مقصد کے تحت اس دنیا میں بھیجا تھا وہ مقصد پورا ہو چکا تھا. تو صحابہ کرام کو پتہ چلا، اور اس کے بعد یہ حدیث جبرائیل کا واقعہ بھی پیش آیا، جس میں اللہ تعالیٰ نے دین کا خلاصہ پیش کرے، جو 23 سال میں، 13 سالہ مکے کی زندگی اور 10 سالہ مدینے کی زندگی میں جو قرآن نازل ہوا، جو احادیث نازل ہوئے، جو واقعات پیش آئے، ان کا مجموعہ، ان کا خلاصہ، ان کی سمری اللہ تعالیٰ نے کر کے حدیث جبرائیل میں پیش کیا. یہ حدیث جبرائیل جو پیش آئی وہ ایک صحابہ کی جماعت موجود تھی، اس وقت صحابہ کی کثیر جماعت موجود تھی. تو مختلف صحابہ اس حدیث کے راوی ہیں، تو مختلف الفاظ کے ساتھ یہ حدیث ہم کو ملتی ہے، کیونکہ مختلف راوی ہے تو مختلف لوگ اپنے انداز میں، کیونکہ سننے میں کوئی چیز کسی، کوئی شخص کسی زیادہ چیز پہ کانسنٹریٹ کرتا ہے، کسی اور چیز پہ کانسنٹریٹ کرتا ہے. تو یہ حدیث کے الفاظ الگ الگ ہیں کیونکہ یہ مختلف اس کے راوی ہیں، لیکن زیادہ مشہور اور معروف جو حدیث ہے وہ عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ سے، یہ مسلم شریف کی حدیث ہے. اس کے راوی ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اس کی یہ حدیث ہم کو بخاری شریف میں بھی ملتی ہے، مسلم شریف میں بھی ملتی ہے. اور خود حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے صاحبزادے عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ اس کے راوی ہیں، عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ اس کے راوی ہیں. مختلف صحابہ اس حدیث کے راوی ہیں، لیکن بہت مشہور اور معروف جو حدیث ہے وہ عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے، جو مسلم شریف کی حدیث ہے. عمر رضی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ ایک دفعہ ہم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی محفل میں تشریف فرماتے ہیں، تو اچانک ایک شخص نمودار ہوا. وہ شخص کے بہت ہی سفید لباس تھا اور اس کے کالے گھنے بال تھے. اس کو دیکھنے سے اس کے سفر کے آثار ظاہر نہیں آ رہے تھے، اور وہ مدینہ کا رہنے والا بھی نہیں، کیونکہ صحابہ کی کثیر جماعت موجود تھی تو کوئی بھی اس شخص کو نہیں پہچانتا تھا. اسے پتہ چلتا ہے کہ وہ شخص مدینہ کا رہنے والا بھی نہیں تھا اور نہ ہی مسافر لگ رہا تھا، کیونکہ کوئی تھکاوٹ، کوئی سفر کے آثار نظر نہیں آ رہے. تو وہ شخص صحابہ اکرام کی جماعت سے گزرتے ہوئے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے قریب آ کر بیٹھ گیا، اور ایک روایت میں کہ اس نے اجازت طلب کی کہ کیا میں آپ کے قریب آ سکتا ہوں. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اجازت دی اور صحابہ کو فرمایا کہ راستہ ہو. تو مختلف روایتیں ہیں. تو وہ شخص نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے قریب آیا اور دعا
दो जानों होकर बैठ गया और अपने घुटने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घुटने मुबारक से लगाकर बैठ गया और अपने हाथ जानों पर रख दिया। अभी इस हदीस में वो नहीं है कि अपने जानों पर रखे या नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जाने मुबारक पर रखे, तो बरा उस दो हाथ अपने जानों पर रखे और उसने सवाल किया। एक रिवायत में है कि उसने कहा कि या मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और एक रिवायत में है कि उसने कहा या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मुझे इस्लाम के बारे में बता। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जवाब में फरमाया कि तू गवाही दे कि नहीं कोई माबूद, नहीं कोई इलाह सिवाय अल्लाह के और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के रसूल है। तो इस्लाम की पहली और बुनियादी चीज़ क्या है? कलमा है। ये ऐसी चीज़ है जो अजल से लेकर अबद तक कायम रहने वाली चीज़। इसके तहत अल्लाह ताला ने इस कायनात को तख्लीक किया, इसके तहत ये दुनिया का निज़ाम जारी है और जब इस दुनिया में एक भी कलमा को नहीं रहेगा तो क़यामत नाज़िल हो जाएगी। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इंसानियत के बदतरीन लोगों पर क़यामत नाज़िल होगी। जब इस दुनिया में कोई भी कलमा को नहीं होगा तब क़यामत नाज़िल होगी। तो पता चला कि कलमा को जब तक है, कलमा जब तक बाकी है ये दुनिया बाकी है। तो पता चला ये कलमे कायनात की बुनियाद, कायनात की तख्लीक की बुनियाद ये कलमा था, कायनात के निज़ाम के चलने की बुनियाद ये कलमा है और कायनात के ख़त्म होने की बुनियाद भी कलमा है। तो ये कलमे की बहुत बड़ी अहमियत है। इसी कलमे का पैगाम लेकर आदम अलैहिस्सलाम से लेकर खुद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ ले गए। यही कलमा तमाम अम्बिया को दिया गया। हर रसूल की अपनी एक शरीयत होती थी, उनकी अपनी किताब होती थी, लेकिन साथ में वो ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह का भी पैगाम देते थे कि अल्लाह ताला के इलाह होने के अलावा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के आखिरी रसूल हैं, वो आने वाले हैं। आदम अलैहिस्सलाम से लेकर ईसा अलैहिस्सलाम ने यही पैगाम अपनी उम्मत को दिया, तमाम इंसानियत को दिया कि एक नबी आएंगे, तुम जब वो आ जाए तो तुम उनकी मदद करना, तुम उनकी इत्तेबा करना, तुम उनकी ताज़ीम करना, तुम उनकी तकरीम करना, हत्ता कि अगर रसूल ने फरमाया अगर मैं भी मौजूद होंगे तो मैं भी उनकी ताज़ीम करूँगा, मैं भी उनकी मदद करूँगा। तो ये नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को शर्फ हासिल है और हम खुश नसीब हैं कि वो कलमा जो आदम अलैहिस्सलाम से लेके ईसा अलैहिस्सलाम ने अपने उम्मत को दिया, इंसानियत को दिया, वो हमको मिला। ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूल, वो कलमा हमको मिला, वो नबी हमको मिले, ये हमारी खुश नसीबी है। लेकिन हम इस कलमे का हक किस तरीके से अदा करें? मैं खुद अपनी मिसाल लूँ तो मैंने जब बचपन में जो कलमा पढ़ा था, जो समझा था, वही आज मेरा उतना ही इल्म है मेरे पास। मतलब हमने दुनिया की हर इल्म हासिल करने की कोशिश की, बल्कि दूसरी इबादतों में भी हमने कोशिश की, जस्तजू की, मसाइल मालूम किए, लेकिन हमने कलमे पे, मैंने खुद कलमे पे उतनी मेहनत नहीं की जितनी मुझको करनी चाहिए थी। हम दुनिया के हर इल्म पे हमने मेहनत की, हर एक अपने जायजा ले लें, हमने कितनी मेहनत की। ये अल्लाह ताला का करम है कि हमने ये मजालिस से वाबस्ता होकर हम कोशिश कर रहे हैं सीखने, वरना इससे पहले मैं खुद अपनी बात बता रहा हूँ, इससे पहले मैंने क्या मेहनत की? जो मैंने पढ़ा था, जो मैंने तर्जुमा सीखा था, बस वही था, उस पर मेहनत नहीं की। हमने नमाज पे मेहनत की, रोजे के मसाइल पे मेहनत की, हज के मसाइल पे मेहनत की, लेकिन कलमे पे हमको किसी ने तवज्जो नहीं दिलाई। ये अल्लाह का करम हुआ हमारे पर खास कि हम इन मजालिस से वाबस्ता हो। तो ये कलमे का हक क्या है कि सिर्फ गवाही दे देना जिंदगी में एक दफा, क्योंकि हम मुसलमान हैं, घर में मुसलमान घर में पैदा हो गए तो एक बार बचपन में पढ़ लिए तो उसका हक अदा हो गया, ये नहीं है। कलमे की गवाही देने का हक ये कि उसको समझना, उसकी तालीमात को समझना, उस पे अमल करना, उस कलमे को अपनी ज़िंदगी में इम्प्लीमेंट करना, ये कलमे की गवाही देने का हक है। लेकिन हमने वो हक अदा नहीं किया। अल्लाह ताला से उम्मीद है कि इंशाल्लाह आगे आने वाली ज़िंदगी में अल्लाह ताला हमको हिदायत दे कि हम कलमे पे अमल करें। उसके बाद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तू नमाज कायम कर, ज़कात अदा कर, रमज़ान के रोज़े रख, और अल्लाह ताला ने इस्तेआज़ा दी है तो हज बैतुल्लाह। तो वो शख्स ने फरमाया सद्दक़ता या रसूलुल्लाह या सद्दक़ता या मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो सहाबा इकराम को ताज्जुब हुआ कि ये शख्स पहले तो एक अजनबी है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में हाजिर हुआ, आपसे सवाल किया और जवाब मिलने पर खुद जवाब की तस्दीक भी कर रहा है, यानी कि पता चला कि उसको इस जवाब का इल्म था। जब इल्म था तो फिर उसने सवाल क्यों किया? सहाबा इकराम ताज्जुब में थे। फिर उस शख्स ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से दूसरा सवाल किया कि ऐ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम या ऐ अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मुझे ईमान के बारे में बता। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया तू यकीन रख, अल्फाज पे गौर करें, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तू यकीन रख अल्लाह पर, अल्लाह के फरिश्तों पर, अल्लाह की किताबों पर, अल्लाह ताला के रसूलों पर, अच्छी बुरी तकदीर पर और आखिरत के दिन। तो यकीन की कैफियत का नाम ईमान है। इस्लाम क्या है? गवाही दे देना और
आमाल कर लेना ये इस्लाम है, लेकिन ईमान का ताल्लुक इससे यकीन से है। जब तक यकीन पैदा नहीं होगा ईमान नहीं आए। यकीन रखना है हमको, किस पे यकीन रखना है? अल्लाह ताला की ज़ात। अब अल्लाह ताला पे क्या हमको यकीन नहीं है? अल्लाह ताला पे हमको यकीन है कि अल्लाह अपने ज़ात और सिफात के साथ मौजूद है। इसीलिए हम जो भी टूटी फूटी इबादत कर रहे हैं, मेहनत कर रहे हैं, वो इसीलिए कर रहे हैं कि हमको अल्लाह की ज़ात पे यकीन है। तो हम किस चीज़ पे यकीन लाएं इस बात पे ईमान में? तो अल्लाह की ज़ात जो इला ज़ात है उस पे यकीन लाना, ये ईमान है। ये हदीस उम्मुल सुन्ना है, इसमें क्या कहा गया कि अल्लाह पर ईमान लाओ, अल्लाह की ज़ात इला पर ईमान लाओ। और सूरह फातिहा क्या है? उम्मुल कुरान है, उसमें क्या कहा गया? अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। यानी कि दोनों चीज़ों से पता चल रहा कि अल्लाह के रब होने पर, अल्लाह के इला होने पर ईमान लाना, यकीन रखना। जब ये यकीन हमारे दिल में पैदा हो जाएगा कि अल्लाह ही हमारा रब है, अल्लाह ही हमारा इला है, तो हम हर ज़ाहरी और बातिनी शिर्क से पाक हो जाएंगे। क्योंकि दिल में हमारे कौन बैठा है? अल्लाह ताला। किस सिफत के साथ बैठा है? इलाह के साथ, रब के साथ। तो हमारी जो दिल में निफाक है, जो शिर्क है, वो सारा दूर हो जाएगा। हमारे दिल से हमारे दिल में हम अल्लाह ताला को बिठा लेंगे इलाह के तौर पे, तो हमारे दिल से तमाम जाहिरी और बातिनी शिर्क निकल जाएगा। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तू यकीन रख अल्लाह के फरिश्तों पर। फरिश्तों को तो हमने नहीं देखा, लेकिन ईमान की क्या है? ईमान है हमारा कि फरिश्ते हैं, यकीन हमारा है कि फरिश्ते हैं। अल्लाह ताला ने दो फरिश्ते हमारे साथ मौजूद रखे हैं, किरामिन कातिबीन, ये हर अमल लिख रहे हैं हमारा। अगर हमको यकीन हो जाए कि ये फरिश्ते हमारे साथ मौजूद हैं, तो हमारा हर अमल करने से पहले हम ये सोचेंगे कि ये फरिश्ते हैं, ये लिख रहे हैं। अगर मैं गलत अमल करूँगा तो ये भी लिखा जाएगा, मैं नेक अमल करूँगा ये भी लिखा जाएगा। अगर हमको इस बात का यकीन हो जाए, तो हमारा हर अमल करने से पहले हम ये सोचेंगे कि हमारे साथ दो फरिश्ते मौजूद हैं, जो अच्छाई भी लिख रहे हैं हमारी, बुराई भी लिख रहे हैं। और दो फरिश्ते खबर में भी आने वाले हैं, जो हमसे सवाल करेंगे। अगर हमको उनके आने का यकीन हो जाए, वो फरिश्तों पे यकीन हो जाए, तो फिर हमारा जिंदगी उस सवालात के जवाब देने की तैयारी में गुजरेगा। तो ये फरिश्तों पर ईमान लाने का तकाजा है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मेरे दो वजीर जमीन पे हैं और दो वजीर आसमान में। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वजीर है, यानी कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ताला ने बादशाह अता फरमाया, इसीलिए आपके वजीर है। आपके वजीर जमीन पे भी मौजूद है और आपके वजीर आसमान में भी मौजूद है, ये हमको यकीन रखना है। फिर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तू ईमान है, तू यकीन रख अल्लाह ताला की किताबों। मुख्तलिफ रसूल को अल्लाह ताला ने मुख्तलिफ किताबें अता फरमाई, तौरात, ज़बूर, इंजील, लेकिन कुरान शरीफ के नाजिल होने के बाद ये किताबें मंसूख हो गई। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शरीयत आने के बाद दूसरे शरीयतें मंसूख हो गई। तो हमें ईमान किस पे लाना है? कुरान पे ईमान लाना। कुरान पे यकीन रखने का, कुरान पे ईमान लाने का तकाजा ये है कि कुरान को अच्छी तरीके से पढ़ा जाए, उसको समझा जाए, उस पे अमल किया जाए और दूसरों तक पहुँचाए। कुरान पे ईमान लाने का तकाजा क्या है? ईमान, कुरान क्या हमारे से तकाजा पेश करता है कि उसको अच्छी तरीके से पढ़े, उसको समझे, उस पे अमल करे और दूसरों तक पहुँचे। कुरान पढ़ लिए, तिलावत के लिए हक अदा हो गया, ये नहीं है, उसको समझना भी है। अच्छे पहले तो अच्छी तरीके से पढ़ना है, कोशिश करना है। जैसा हम अच्छी तरीके से इंग्लिश बोलने की कोशिश करते हैं, अच्छी तरीके से कम्युनिकेशन करने की कोशिश करते हैं, तो कुरान भी कोशिश करनी चाहिए कि अच्छी तरीके से पढ़ें जितना भी हो सके, फिर उसको समझें, फिर उस पर अमल करें और दूसरों तक पहुँचाएं। ये कुरान का तकाज़ा है। एक दफ़ा उमर रज़ी अल्लाह तआला तौरात की तिलावत फरमा रहे थे, तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम देखे, तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नागवरा गुजरा उस चीज़ को, तो आपके चेहरे से ज़ाहिर हुआ। तो अबू हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला समझ गए कि ये मैंने सही अमल नहीं किया। तो हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला दो जाने होकर बैठ गए और फरमाया कि मैं अल्लाह के रब होने से राज़ी हूँ, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रसूल होने से राज़ी हूँ, और कुरान के अल्लाह की किताब होने के राज़ी हूँ। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुस्कुराए, आपकी नाराज़गी दूर हुई। आपने फरमाया कि ऐ उमर, आज मूसा भी होते तो उनको अपनी शरीयत छोड़ के मेरी शरीयत को अपनाना पड़ता। तो ये नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का शर्फ है कि आपके आने के बाद तमाम शरीयतें मंसूख हो गई, कुरान के आने के बाद तमाम किताबें मंसूख हो गई। तो हमारा ईमान इन किताबों पे है, लेकिन हम किसको फॉलो करेंगे? कुरान को फॉलो करेंगे। आज हम वो किताबों को नहीं पढ़ेंगे क्योंकि वो अपनी सूरत में वो नहीं है, मौजूद नहीं है, उसको तब्दील कर दिया गया। लेकिन अल्लाह ताला ने कुरान की हिफाजत खुद ली, वो लौह महफूज में महफूज है वो। आज लोग क्या करते हैं, कुरान को जलाकर ये समझते हैं कि हमने कुरान की बेहरूम दी। कुरान तो अल्लाह ताला के पास महफूज है, उसको कोई नहीं जला सकता। वो लाखों करोड़ों मुसलमानों के सीनों में है,
उसको कोई उसको जला नहीं सकता, उसको कोई ख़त्म नहीं करता, क्योंकि उसकी हिफाजत की जिम्मेदारी खुद अल्लाह ताला ने। तो कुरान पे ईमान लाने का, कुरान पे यकीन रखने का तकाजा क्या है कि उसको अच्छी तरीके से पढ़े, उसको समझें, उस पर अमल करें और दूसरों तक पहुँचाएँ। फिर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया तू यकीन रख अल्लाह के रसूलों पर। अल्लाह के तमाम अंबिया हमारे नज़र में बराबर है, क्योंकि सूरह बकरा की आयत आखिरी आयत में अल्लाह ताला फरमाता ला नुफर्रिकु बैना अहदिम मिन रुसुल, कि कोई नबी में तफरुखा नहीं करना, फ़र्क नहीं करना, सबकी सब अपनी जगह बेमिसाल है, सबको अल्लाह ताला ने बुलंद मर्तबा अता फरमाया। तो हम इनके दरमियान तफरुखा फ़र्क नहीं करें। हम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तारीफ़ करते हैं क्योंकि वो अल्लाह ताला ने आपको तारीफ़ के काबिल बनाया, आपका नाम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप हैं ही तारीफ़ के काबिल, लेकिन उनकी तारीफ़ की वजह से किसी और नबी को हम नीचा नहीं दिखाते। ये हमारा हमको कुरान में हुक्म दिया गया कि किसी नबी में फ़र्क नहीं करना। और रसूलों पर नबियों पर ईमान लाने का तकाजा क्या है कि वो किस मकसद के तहत मबूस किए गए थे, अल्लाह ताला ने उनको किस मकसद के तहत इस दुनिया में भेजा था, उनकी तालीमात क्या थी, काई अंबिया को कत्ल किया है ना, तो उन्होंने किस वजह से अपनी कुर्बानियाँ पेश की, एक कलमे को फैलाने के लिए, अल्लाह ताला के दीन को फैलाने के लिए। तो रसूलों पर ईमान लाने का तकाजा ये है कि उनकी सुन्नतों पर अमल करें, उनको जिस मकसद के तहत अल्लाह ताला ने भेजा उस मिशन को लेके आगे बढ़े, उनकी सुन्नतों पर अमल करें, उनकी पैरवी करें, ये रसूलों पर ईमान लाने का तकाजा है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अच्छी बुरी तकदीर पर यकीन है, कि जो हमारी तकदीर है वो खुद अल्लाह ताला ने लिखी है, अल्लाह ताला हमारा मौला है, अल्लाह ताला वो ज़ात है जो 70 माओं से ज़्यादा हमसे मोहब्बत करता है। एक माँ अपनी औलाद के लिए बुरा नहीं चाहती, तो वो रब हमारे लिए कैसा बुरा चाहेगा जो 70 माओं से ज़्यादा मोहब्बत करता है। तो अगर हमको ये यकीन हो जाए कि अल्लाह मेरा दोस्त है, अल्लाह मेरा मौला है, उसने मेरी तकदीर लिखी है, तो हम उसकी तकदीर से राज़ी हो जाए। जो असबाब उसने हमको दिए हैं अपनाने के लिए हम वो अपनाएंगे, जो कोशिशें उसने हमको करने के लिए वो करेंगे, लेकिन जो हासिल हुआ, जो हमने खोया, वो हमारी तकदीर थी, हमको इस पे यकीन रहे और हम उस पे राजी रहेंगे। क्योंकि अल्लाह ताला ने फरमाया कि जो बंदा मेरे थोड़े अता किए हुए पर राजी हो जाएगा, क़यामत के दिन में उसके थोड़े अमल पे राजी हो जाएगा, क्योंकि उसने इस दुनिया में मुझसे गिला शिकवा नहीं किया था कि अल्लाह ताला तूने मुझे कम अता किया, तो अल्लाह ताला भी आखिरत में उससे गिला शिकवा नहीं करेगा, तू थोड़े अमल लेके आया, क्योंकि उसने अल्लाह के थोड़े दिए हुए पर राजी हो गया था, तो अल्लाह ताला उसके थोड़े अमल पे राजी हो जाएगा। तो कितनी बड़ी कामयाबी, कितनी उम्र है हमारी 60-70-80 साल मैक्सिमम, उस पर अगर हम अल्लाह ताला से राजी हो जाए तो ख़त्म ना ख़त्म होने वाले आखिरत की ज़िंदगी में हमेशा हमेशा के लिए हम अल्लाह खुश रहें। तो अल्लाह के थोड़े दिए हुए पर राजी हो जाएंगे, जैसा इसी बयान में मिसाल दी गई थी कि एक मिसाल है कि लंगर बढ़ रहा है, एक पैमाना मुकर्रर कर दिया गया है कि हर किसी को इस पैमाने के ज़रिए से खाना दिया जाए, चाहे गरीब हो, अमीर हो, छोटा हो, बड़ा हो, बूढ़ा हो, जवान हो, औरत हो, मर्द हो, हर किसी को एक पैमाने के ज़रिए से दिया जाए। तो अगर कोई छोटा बर्तन लेके आएगा, उस पैमाने से उसको दिया जाएगा, तो उसका बर्तन भर जाएगा, तो वो खुश हो जाएगा कि मेरे को बहुत ज़्यादा मिला। अगर कोई बड़ा बर्तन लेके आएगा, उसको उसी मकदार में मिला जिस मकदार में सबको मिल रहा था, तो वो बड़ा बर्तन देख के समझेगा मुझे कम मिला है। तो पता क्या चला, छोटा बर्तन लाने की मिसाल ये है कि अगर हमारी ख्वाहिशात कम होंगी तो जितना मिलेगा हम उस पर खुश हो जाएंगे, और बड़ा बर्तन की मिसाल ये कि हम अगर हमारी ख्वाहिशात ज़्यादा रखेंगे तो ऐसा लगेगा कि हमको कमी मिला है। तो ख्वाहिशात जितनी कम रखेंगे अल्लाह ताला से उतनी राजी रहेंगे, और जो मिला उस पर राजी होंगे। हिर्स से कभी हम मुतमईन ना, हिर्स ऐसी चीज़ है, क्योंकि ये जो दुनिया की हिर्स है वो खबर की मिट्टी भर सकती है, जब तक हम खबर में ना पहुँचेंगे तब तक हमारी हिर्स ख़त्म होने वाली नहीं, लेकिन खनात मिल जाए, अल्लाह ताला के दीवे पर राजी होना सीख जाए, तो हर चीज़ में खुशी मैसर हो जाती है, ये दुनिया के तमाम मसाइल हल हो जाते हैं कि अल्लाह की रजा पे अगर हम राजी हो जाए। तो हमको यकीन रखना चाहिए कि अल्लाह ताला ने हमारी तकदीर लिखी, वो हमारा मौलाना है, वो हमारा कभी बुरा नहीं चाहेगा, तो हम हर दुनिया के हर गम से निजात पा लेंगे। फिर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया तू यकीन रख आखिरत कि आखिरत आने वाली। तो हमारा हमको मालूम है आखिरत आने वाली, हम जानते हैं, लेकिन हमारा यकीन नहीं, वो दिल की कैफियत हमारी नहीं है। अगर यकीन हो तो हमारा हर अमल आखिरत के लिए हो, आज हमारा हर अमल दौड़ धूप हर चीज़ दुनिया के लिए हो, जो वक्त मिल जाए, जो वक्त मैसर हो जाए, जो फ्री टाइम, उसमें हम दीन के लिए लगाते हैं, लेकिन हमारी अक्सर जुस्तजू दुनिया के लिए। अगर हमको यकीन हो जाए कि आखिरत आने वाली है, वहाँ पर सवाल जवाब है, वहाँ हश्र का मैदान है, तो हमारी तमाम जुस्तजू किसके लिए होगी, आखिरत के लिए। तो हमें जानते हैं हम, लेकिन यकीन नहीं है।
حقیقت یہی ہے. اگر حقیقت اگر ہم کو یقین ہو جائے کہ آخرت آنے والی ہے تو پھر ہماری تیاری بھی آخرت کے لیے ہوگی. آخرت کے کام سے بچنے کے بعد جو وقت ملا وہ ہم دنیا کے لیے لگائیں گے, لیکن ہمارا وقت کس میں جاتا ہے؟ اکثر دنیا کے معاملات میں جاتا ہے, اور جو بچا کچا وقت جو ہم کہیں دین کے لیے لگاتے ہیں. تو ہماری کیا ہے, ہمارا یقین کس پہ ہے؟ دنیا پہ. اگر ہمارا یقین آخرت پہ ہو جائے تو ہماری تیاری بھی آخرت کے لیے. تو اس شخص نے فرمایا صدقت یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, اے اللہ کے رسول آپ نے سچ فرمایا. صحابہ کرام کو پھر تعجب ہوا کہ یہ شخص اس سوال کا جواب بھی جانتا تھا, پھر اس نے سوال کیا. پھر اس شخص نے تیسرا سوال کیا کہ اے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, یا اللہ کے رسول, مجھے احسان کے بارے میں. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تو اللہ تعالیٰ کی بندگی اس طرح کر کہ تو اس کو دیکھ رہا ہے. اگر اس کیفیت کو نہیں پہنچ سکتا کم سے کم یہ سمجھ کہ اللہ تعالیٰ تجھے دیکھ رہا ہے. اس کے یہ جو روایت ہے, یہ الفاظ جو ہے وہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ اور عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی جو روایت ہے اس میں لفظ بندگی کے بجائے عبادت, تو اللہ کی عبادت اس طرح کر کہ تو اسے دیکھ رہا ہے. اور جس کے راوی عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس میں کیا ہے, تو اللہ کی بندگی اس طرح کر. تو الحمدللہ ہم نے جو مقصد حیات لیکچر تھا اس میں سمجھنے کی کوشش کی بندگی کیا ہے, عبادت کیا ہے. خود بندگی ہے, مطلب عبادت صرف یہ نہیں ہے کہ نماز روزہ زکوٰۃ حج کر لیے نفیل نمازیں پڑھی, یہ عبادت نہیں ہے. عبادت یہ کیا کہ اللہ تعالیٰ کے نزدیک ہم غلام بن کے رہیں, 24/7 ہم اللہ کی غلامی میں رہیں, یہ بندگی ہے, یہ عبادت ہے. تو دونوں کے معنی الفاظ الگ ہیں لیکن معنی ایک ہی ہے, بندگی کے معنی بھی وہی ہیں, عبادت کے معنی بھی وہی ہیں. تو ہماری 24/7 نگاہ کس پہ ہونی چاہیے؟ اللہ تعالیٰ. ہم کس کو دیکھنا چاہیے؟ اللہ تعالیٰ کو دیکھنا. یہ جو احسان ہے یہ ایمان کی بلند ترین درجہ ہے. ایمان کا بلند ترین درجہ کیا ہے؟ احسان ہے. جیسا میں اگر کسی کے سامنے ایک واقعہ پیش کروں کہ فلاں فلاں واقعہ ہوا تھا, تو وہ سامنے والا شخص مجھ سے پوچھا آپ کو یقین ہے یہ چیز کا, تو میں بولوں ارے میں نے خود اپنی آنکھوں سے دیکھا بھائی. تو کیا پتہ چلا یقین سے اوپر کا درجہ کیا؟ خود اپنی آنکھوں سے دیکھ لینا, یہ یقین. یعنی یقین سے اوپر کا درجہ کیا ہے؟ وہ اس چیز کو خود اپنی آنکھوں سے دیکھ لینا. تو ایمان کیا ہے؟ یقین ہے. اور احسان کیا ہے؟ اس ایمان کو اپنی آنکھوں سے دیکھ لینا, یہ احسان. تو ہمارا جب ہم یقین پیدا ہو جائے گا دل میں, تو وہ کیفیت آئے گی کہ ہم اللہ تعالیٰ کو دیکھیں گے, ہر شے میں اللہ تعالیٰ نظر آئے گا. ظاہری طور پر دنیا والوں کو لگے گا کہ یہ دنیا کے کام کر رہا ہے, لیکن ہماری نظر کس پہ رہے گی؟ اللہ تعالیٰ پہ رہے گی. اگر ہم خدا نہ خواستہ اس درجے پہ نہ پہنچ سکے, کم سے کم ہماری توجہ یہ رہے گی کہ اللہ تعالیٰ ہمیں دیکھ رہا ہے. تو احسان ایمان کا بلند ترین درجہ کیا ہے؟ احسان. کہ کائنات میں گھوم کر تمام اسباب کو اپنا کر بھی ہماری نگاہ کس پہ ہو؟ اللہ تعالیٰ. کوئی پوچھے کہ کائنات میں کوئی الہ نظر آیا تو بولے کہ نہیں, کائنات میں سوائے اللہ کے کوئی الہ نظر نہیں ہے. کیونکہ آپ کی نظر کہاں پر تھی؟ اللہ پر تھی. آپ احسان کے درجے پہ پہنچ گئے الحمدللہ. تو ایمان کا بلند ترین درجہ کیا ہے؟ احسان. پھر اس شخص نے قیامت کے بارے میں دریافت کیا, تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم قیامت کی نشانیاں بتائی اس کو. میں بات یہیں پر ختم کرتا ہوں. تو جو یہ تین سوال تھے اس کے, اس شخص کے, یہ اسلام کیا ہے, ایمان کیا ہے, اور احسان کیا ہے. پھر وہ شخص جب جانے لگا اپنے سوالات کے جوابات لے کے, تو تمام صحابہ حیرت زدہ تھے کہ یہ کون شخص تھا جو سوال کیا اور چلا گیا. تو اللہ تعالیٰ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اے عمر, کیا تم جانتے ہو یہ شخص کون تھا؟ تو عمر رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اللہ اور اللہ کے رسول بہتر جانتے ہیں. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یہ جبرائیل تھے, اور الفاظ پہ غور کریں, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یہ جبرائیل تھے اور تمہیں تمہارا دین سکھانے آئے تھے. یہاں پر دین کی بات کہاں پر ہوئی؟ یہاں پر بات کس کی ہوئی؟ اسلام, ایمان, احسان اور قیامت کی نشانی. تین جو اہم سوال تھے وہ کیا تھا؟ اسلام, ایمان اور احسان. دین کے بارے میں تو کوئی سوال ہی نہیں ہوا, اور نبی کریم کیا صلی اللہ علیہ وسلم کیا فرما رہے کہ یہ جبرائیل تھے تمہیں تمہارا دین سکھانے آئے تھے. تو پتا کیا چلا؟ اسلام, ایمان, احسان, ان تینوں چیزوں کو جب جوڑ دیں گے تو یہ دین بنے. یہ اللہ کی مرضی ہے. اسلام کا تعلق جسم سے ہے, ایمان کا تعلق قلب سے ہے, اور احسان کا تعلق روح سے ہے. تو ہم جب اپنا جسم, اپنا قلب, اپنی روح اللہ تعالیٰ کو دے دیں گے, تب ہم اللہ تعالیٰ کو راضی کریں گے. اللہ کی رضا چاہیے ہم کو, تو ہم کو یہ اپنا جسم بھی اللہ کے لیے دے دینا ہے, اپنا قلب بھی اللہ تعالیٰ کے لیے دے دینا ہے, اور اپنی روح بھی اللہ تعالیٰ. اگر ہم بولیں ہم میں اپنا جسم دے دوں گا, میں عبادت کر لوں گا, لیکن یہ قلب میرے لیے ہے, یہ قلب دوسروں دنیا والوں کے لیے, یہ روح میری ہے, یہ روح میرے دنیا والوں کے لیے, تو ہم اللہ کی مرضی حاصل نہیں کرتے.
अल्लाह की रजा हासिल करना है, अल्लाह के कानून पे अमल करना है, अल्लाह की रजा चाहते हो तो हमको अपना जिस्म भी अल्लाह के हवाले कर देना है, अपना खल भी अल्लाह के हवाले कर देना है और अपनी रूह भी अल्लाह ताला के। इसी के साथ अपनी बात को खत्म करता हूँ, अल्लाह ताला से दुआ करता हूँ, अल्लाह ताला जो कुछ कहा गया है सुना गया उस पर अमल की तौफीक अता फरमा, कहने वाले को भी अमल की तौफीक अता फरमा, सुनने वाले को भी अमल की तौफीक अता फरमा, हर दो के अमल में इखलास अता फरमा। या अल्लाह हमारे इस अमल को रियाकारी से खुदनुमाई से महफूज हो। वास्ता नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इन्नल्लाहा व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लू अलैहि वसल्लिमू तस्लीमा। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना मुहम्मद व अला आलि सय्यिदिना मुहम्मद व सल्लम बिरहमतिका या अरहमर रहीमीन। वल्हम्दुलिल्लाह।